हेलो मिस्टर मोहिम, प्लीज आपका फोन आया है, कृपया करके उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस्टर मोहिम, प्लीज पिक अप द कॉल। मोहिम जी, आपसे कोई बहुत ही जरूरी बात करने के लिए आपको कॉल किया है, कृपया करके अपना कॉल उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा। मोहिम बॉस, आपका कॉल का घंटी बहुत ही देर से बज रहा है, कृपया करके अपना जल्द से जल्द कॉल उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस्टर मोहिम, प्लीज पिक अप द कॉल।